Dear students, assalamu alaikum. Hopefully you will be greatly blessed with health, and I hope that you have enjoyed the religious events and the great joyous moment of the Eid, and also having a good and sound health. Okay, let's start our today's work, and today's our topic is making a card, and it's the fourth lecture of this topic. Let's start. And today's our we have already done three question answer and some version of this lesson, and today we'll do the remaining question answer of this lesson. Let's see what's the question number 4. Why do we make greeting cards? Okay, in this question we can see that the word why, it means we have to tell the reasons. What are the reasons behind making greeting cards? यानी कि greeting cards बनाने की क्या वजूहात हैं, हम क्यों बनाते हैं या क्या वजूहात हैं? Okay, here I am sharing some hints that will help you to write the answer accurately and properly. We make greeting cards for. After this, writing this part of the sentence, we can take this. We make greeting cards for. Now we have to give the reasons for expressing our feelings, showing our love, for developing strong bonding, conveying good wishes, for ensuring brotherhood, showing care and affinity, for expressing the importance of someone in our life. Dear students, in this question we have to tell what are the reasons behind making greeting cards. ग्रीटिंग कार्ड्स बनाने की क्या वजूहात हैं या क्या वजह है, क्यों बनाते हैं? वी मेक ग्रीटिंग कार्ड्स फॉर एक्सप्रेसिंग आवर लव, यानी कि हम अपने जज्बात के इजहार के लिए, अपने जज्बात को शो करने के लिए, बयान करने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए ग्रीटिंग कार्ड्स बनाते हैं. शोइंग आवर लव, इससे हम अपने प्यार मोहब्बत शो करते हैं दूसरों के लिए. फॉर डेवलपिंग स्ट्रांग बॉन्डिंग इन विद द हेल्प ऑफ greeting cards we develop strong bonding. Conveying good wishes, with the help of these cards we convey message of good wishes. For ensuring brotherhood, इससे हम अपने दोस्तों से भाईचारा अहूवत का जज्बा भी शो करते हैं, इसको यकीनी बनाते हैं. Showing care and affinity, दोस्तों की देखभाल या उनसे अपनी मोहब्बत या लगाव को भी यकीनी बनाते हैं, वो उससे जाहिर करते हैं. वी मेक ग्रीटिंग कार्ड्स फॉर एक्सप्रेसिंग द इम्पॉर्टेंस ऑफ समवन इन आवर लाइफ, यानी क्या, इट मीन्स वी मेक ग्रीटिंग कार्ड्स फॉर शोइंग दैट समवन इज़ वेरी डियर टू अस, यानी कोई शख्स हमारे, कोई भी पर्सन हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ज़्यादा अहम हिस्सा है, यानी कि वो हमें बहुत ज़्यादा प्यारा है, अजीज़ है. How to write the answer? We make greeting cards for expressing our feelings and showing our love. Again, we will write, we make greeting cards for developing strong bonding, conveying good wishes. We also develop the greeting cards for ensuring brotherhoods or showing care and affinity. Greeting cards is also a mean for expressing the importance of someone in our life. Okay, now we have the question number 5. Why do you think that card is a good way to express our feelings? It means ki aap kyun ye sochte hain ki card kya hai? एक अच्छा तरीका या एक अच्छा वे है अपनी फीलिंग्स को बयान करने के लिए. वी थिंक दैट कार्ड इज अ गुड वे टू एक्सप्रेस आवर फीलिंग्स, बिकॉज
it is okay. We have to add here the reasons also why God is a good way to express our feelings. Here we have to tell I, because it is a means of expressing our strong emotions to our dear ones. When we give the greeting cards to other persons, we share, we consider it a mean of expressing our strong emotions to our dear ones. जब हम किसी पर्सन को ग्रीटिंग कार्ड्स पेश करते हैं, इसका मतलब कि एक अच्छा तरीकाकार है अपनी फीलिंग्स को, अपने जज्बात को, अपनी इमोशंस को शेयर करने के लिए किससे, जो हमें बहुत अजीज है. एन इफेक्टिव टूल टू एक्सप्रेस आवर लव एंड गुड विशेज. वी आल्सो कंसीडर दैट एन इफेक्टिव टूल टू एक्सप्रेस आवर लव एंड गुड विशेज. एक बहुत पुरअसर या पायदार या असर अंदाज करने वाला एक ऐसा ज़रिया है जिससे हम अपनी मोहब्बत और नेक ख्वाहिशात को जाहिर करते हैं, बयान करते हैं. अ वंडरफुल वे टू कम्युनिकेट विद अदर्स ऑन स्पेशल इवेंट्स ऑफ आवर लाइफ. ऑन स्पेशल इवेंट्स वी कैन से दैट लाइक द बर्थडेज, मैरिज एनिवर्सरीज, ईद, क्रिसमस, एनी अदर इशू एंड एनी अदर इवेंट दैट इज़ वेरी स्पेशल टू ऑफ आवर दैट इज़ वेरी स्पेशल पार्ट ऑफ आवर लाइफ. अ वंडरफुल वे टू कम्युनिकेट विद अदर्स ऑन स्पेशल इवेंट्स ऑफ आवर लाइफ. नेक्स्ट, एन ईजी वे टू शो इक्वलिटी इज इन दिस वे वी शो द इक्वलिटी, ब्रदरहुड, अफेक्शन. एक आसान तरीकाकार है जिससे हम अपने ख्यालात को बयान करते हैं, उनका आधार करते हैं, जैसे बराबरी का, उहुवत का और मोहब्बत का. अ वंडरफुल मीन ऑफ डेवलपिंग स्ट्रांग बॉन्ड ऑफ अफिनिटी टू आवर लव वन, यानी कि एक इंतहाई शानदार या हैरान कन ज़रिया है जिससे हम एक मजबूत रिश्ता मोहब्बत का अपने प्यारों से, अपने चाहने वालों से बनाते हैं इन कार्ड्स के ज़रिए. जब हम किसी से अपने दोस्तों को, अपने अजीज़ों को या अपने टीचर्स को किसी भी मौके पर कोई एक अच्छा कार्ड और उस पर अपने जज्बात का, अपनी फीलिंग्स को बयान करते हैं, सो दिस इज़ अ वंडरफुल मीन टू फॉर डेवलपिंग स्ट्रांग बॉन्ड ऑफ अफिनिटी टू आवर लव वंस. डियर स्टूडेंट्स, ये एक आसान तरीकाकार है जिससे हम अपने जज्बात का, अपनी मोहब्बत भरे जज्बात का अपनी अजीज़ों को किसी खास मौके पर उनसे बराबरी का, उनसे मोहब्बत का, उनसे उहुवत का जज्बा इन कार्ड्स के ज़रिए बयान करते हैं. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 6. राइट डाउन द प्रोसीजर ऑफ मेकिंग अ कार्ड. What do you have to do? You have to write the answer of this question in your own words. I will just tell you the procedure. Procedure means method. You have to write the steps. What do you have to do? If you are making a card, you have to just note down what will be the first step, second, third one and the last one in this way. आपने क्या करना है, जो भी कार्ड बना रहे हैं आपने या बनाए हैं, आपने उनके पॉइंट्स को नोट डाउन करना है. सबसे पहले आपने क्या काम किया, कटिंग की है, ठीक है, ड्राइंग की है, उसके बाद कुछ जो स्टेप्स आपने फॉलो किए, राइटिंग की है या कुछ और कोई स्टेप्स फॉलो किए हैं, तो यू हैव टू जस्ट मेंशन दीज स्टेप्स इन द प्रॉपर वे. एंड यू कैन राइट द प्रोसीजर ऑफ मेकिंग अ कार्ड इन स्टेप वाइज.
डियर स्टूडेंट्स, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ एंड राइट डाउन द आंसर ऑफ दीज क्वेश्चन ऑन योर नीट नोटबुक, एंड थैंक यू, आई लव यू.